हेलो गाइज, कैसे हो। आज एक मेरे पास लेनोवो का लैपटॉप है T460। ठीक है। इसमें साउंड प्रॉब्लम दिख रहा है। साउंड इसमें पूरा वॉल्यूम है ना, ये 98% पर भी कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है। ये प्रॉब्लम दिख रहा है हमको, लेकिन किसी किसी को बहुत दिक्कत होती है, परेशानी होती है ये सॉल्व करने में। ठीक है। यहाँ पे एक की होता है साउंड की। ठीक है। लेनोवो में ख़ास करके ये की दिया रहता है। ठीक है। ये F1 है तो ये रेड दिखा रहा है, मतलब इससे प्रॉब्लम है हमारा। ठीक है। इसीलिए साउंड नहीं हो रहा है, ये लॉक हो चुका है। तो इसको लॉक तोड़ने के लिए क्या करेंगे, F1 प्रेस करेंगे और ये वॉल्यूम की है ना, इसको एक बार में ये लॉक हट गया। ठीक है। अब ये साउंड आ जाए। अगर ये फिर लॉक करना हो तो F N के साथ हम ये की हम प्रेस कर सकते हैं, फिर लॉक हो जाएगा। तोड़ने के लिए, हटाने के लिए फिर इसको हम F1 प्रेस करेंगे F N के साथ। लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा प्लीज़।